एलिट इंटरनेशनल स्कूल कंडाघाट के नन्हे बच्चों ने शुक्रवार को रेलवे स्टेशन कंडाघाट का भ्रमण किया। नन्हे मुन्ने बच्चे रेलवे स्टेशन पर पहुंचकर बहुत ही उत्साहित नजर आए। इस दौरान स्टेशन मास्टर ने बच्चों को गाड़ी संचालन ऑफिस का भी बच्चों को विजिट करवाया। एलिट इंटरनेशनल स्कूल कंडाघाट की प्रिंसिपल प्रियंका महेश्वरी ने कहा कि एलिट इंटरनेशनल स्कूल कंडाघाट का हमेशा प्रयास रहता है कि बच्चों को किताबी ज्ञान के साथ साथ व्यवहारिक ज्ञान भी प्रदान किया जाए। इसके लिए समय समय पर विभिन्न जगहों का भ्रमण कराया जाता है ताकि बच्चे बारीकी से समझ सके।